सारे बाप रे अरे सार बताना सिगरेट के ठेकारे में कुछ है मजबूत कमा बेटा ला सिगरेट आता है दारू कौन कहा सारे बाप रे वे दारू पिए में तू गोल्ड प्ले कले एगो पी लिए रतिया के मैंने दो डॉक्टर ने भागम तुम साथ है और इनके अपन लिख में तो क्या लगा हाँ निकले कहाँ पहुँचे हाँ पहुँचने वाले हैं ये है मननपुर पहुँचे हैं ठीक है ड्यूटी करना है रात में चलिए कीजिए ठीक है बढ़िया अरे खैनी खिलाओ रे गलो कने साल लोग कहाँ तब बढ़िया गांव में करते दाढ़ी से बिया करेंगे अरे बाजार में करिए रे और बचिए ये वगैरह बेटी ये विचार हाँ पैसा कम ही रहा है पैसा वगैरह कमाओ वाले बच्चा रंजित को बोले से कान के लोग देखाई दे की होते में कहाँ करवा बढ़िया कार हाँ छटका बोलो लो करा ये छटका में आप जानो ये और ये तेरे अभी ये जितने घरों का सभी अगर जमाने हम लोग का लेते तो खाली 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 हमारा चार्जिंग के तार लड़का बाकी करो